राम भाई सारे भाई आना स्वागत आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी अच्छे। चलना रोड पर पंगा बता देना, पंगे नाम ले। लो भाई टायर डलने लग रहे यार, देख लो भाई 3 जने आप लग रहे, 3-4 जने देख लो। मौसम जूस पे जूता बाज रहा कि मैं पीऊंगा और मैं पीऊंगा। चाचा ने गिलास पी लिया, अटकता का फिर ना करे बर्फ की डलेगी। 2 जग मनवा दिए। और यहाँ पे देखो भाई क्या सीन हो गया। ओ यार लो भाई फाइनली आ गया अपना बुलडोजर रोड अभी। देखो भाई सामने लो भाई